परवरदिगार हर लम्हा माफ़ी दा मतलबगार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ सच्चियां ते कुछ कौड़ियां गल्लां दे नाल तुहाडा भाई तुहाडी खिदमत च हाज़र ते सलाम अर्ज करदा है। बहुत सारियां खबरां विचों खबरां कढ़दे हैं जी। सब तो पहले अज की खबर जिहड़ी आ वो ये है कि इमरान खान साहब की जिहड़ी अपना होम सैकटरी है बुशरा बीबी साहबा वो जनाब अज उन्होंने अपना अदालत के हुक्म मुताबिक जिहड़ा कल मोअज़्ज़ज़ हाई कोर्ट इस्लामाबाद ने 2 आर्डर जारी किए थे। एक उन्होंने मतलब ये आर्डर से कि उन्होंने जनाब जो प्रोटोकॉल है उन्होंने वो तहत उन्होंने वो फैसिलिटियां जिहड़ियां जेल के वो दित्तियां जान। दूसरा मुलाकात के मतलब उन्होंने एक अहम आर्डर जिहड़ा कल शाम के वक्त एक जारी किया जिहड़ा फैसला महफूज कर लिया गया सी। उहदे तहत अज इमरान खान साहब के वुकला जिहदे नईम पंसोता साहब नईम हैदर पंसोता साहब ते दूसरा जनाब एक वकील होर सी वो गए, कुछ होर नाल लोग सी जी जिन्हें मुलाकात वास्ते गए और वो नाल खत साहब का खतून अव्वल जी बुशरा बीबी जनाब वो गई जी मुलाकात कर। लेकिन जेल हुकाम के नाल तुहानूं पता भी कल परसों का फड्डा चढ़िया है अपना मरवत साहब के नाल शेर अफजल मरवत साहब के नाल वो गए आ। उन्होंने रस्ते जनाब उन्होंने उत्ते जो उन्होंने वीडियो शेयर की आ मोटरवे के उत्ते उन्होंने जनाब उन्होंने पिछे पुलिस ला दी, वो फिर वापस आ गए, वो ना जा सके। लेकिन नईम हैदर पंसोता साहब के दूसरे वुकला जिहड़े वो गए और उत्थे जाके उन्होंने रिक्वेस्ट की जेल हुकाम के नाल कि साडी मुलाकात इमरान खान साहब ने कराई जाए। लेकिन उन्होंने जनाब उन्होंने तकरीबन पौना घंटा जिहड़ा नईम पंसोता साहब ने अपना इंटरव्यू मीडिया के उत्ते रिकॉर्ड कराया उहदे च उन्होंने दसिया जी कि असी पौना घंटा इंतजार करते रहे। बुशरा बीबी साहबा जिहड़ियां वो भी अपना गड्डी दे विच बैठियां रहियां और उस तो बाद फिर जेल हुकाम जिहड़े उन्होंने उन्होंने रबता किया। रबता करने तो बाद फिर बुशरा बीबी जिहड़ी उन्होंने अपना ले जाया गया और इमरान खान साहब नाल मुलाकात उन्होंने कराई गई। वो हुण अद्धा घंटा या पौना घंटा या घंटा जिहड़े रहे इस दौरान के अंदर जेल के अंदर बहुत सारी हरकत हुई जी। इंटैलीजेंस जिहड़ी जराए आ कि इमरान खान साहब की मैसेज दे रहे किसी तरीके दे नाल उन्होंने चैक एंड बैलेंस जिहड़ा रखने की कोशिश की। उस तो बाद इमरान खान साहब की मुलाकात तो बाद इमरान खान साहब ने जो बुशरा बीबी साहबा नूं कहा उन्होंने आके मीडिया नाल जिहड़ी गुफ्तगू की मीडिया नाल तो नहीं बल्कि की अपने वुकला नूं आके दसिया कि इमरान खान साहब ने आ मैसेज दिते आ जिहदे विच 2 चीज़ां उन्होंने अज डिस्कलोज कीतियां। एक तो वो इमरान खान साहब का मैसेज जिहड़ी मैं कल वीडियो दे विच गल कीती सी कि 14 अगस्त वाले दिन एक ड्रामा रचाने की कोशिश की जा रही है जिहड़ी खबरां जराए के मुताबिक आ रही जी। वो हुण कितना वो सदाकत होएगी। कल भी अपील की गई सी कि पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ कोई तुसी काम नहीं करना तो दूसरा जनाब कोई पाकिस्तानी झंडे के नाल मामला जिहड़े ऐसे वैसे नहीं करने। तुसी अगर प्रोटेस्ट भी करना तो पुरअमन अव्वल तक कोशिश करो कि जी 14 अगस्त आ उहदे च पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जिहड़े वो शिरकत ना करन। क्यों एक बड़ी लार्ज स्कैम जिहड़ा एक तैयार किया गया वा उहदे ते कैनवस के उत्ते एक नक्शा बनाया गया। उहदे तहत इमरान खान साहब नूं पिणक पै गई सी उस गल की। उन्होंने फिर अपनी कोर कमेटी नूं मैसेज कन्वे कर दिता और वो जनाब साबका खतून अव्वल बुशरा बीबी साहबा जिहड़ियां वा उन्हां दे तहत वो फिर जिहड़ी अपना इमरान खान साहब के वुकला टीम आ उहदे तक पहुंची। उस तो अगे फिर कोर कमेटी तक पहुंचाई गई जी। उहदे ते जिहड़े जनरल सैकटरी आ अपना उन्होंने भी अपना रद्दे अमल दिता। इसी तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के होर कारकुनां ने भी अपील की है और दूसरा शहर जी अपने डिस्ट्रिक्ट लैवल की जी तंजीमां उन्होंने वो सारे जड़ा पैगाम इमरान खान साहब का कन्वे कर दिता गया कि ये जी साजिश आ जिस तरह 9 मई का वाकया होया इस तरह का कुछ मामलात करने की कोशिश की है। जो जराए के मुताबिक खबर इमरान खान साहब तक पहुंचिया और जराए के मुताबिक असी तुहानूं खबर कर रहे हैं, साड़ी को अपनी खबर नहीं हैगी जी। कैटागोरिकली ये गल असी डिनाई कर रहे इस गल के उत्ते, लेकिन उन्होंने मैसेज जिहड़ा कन्वे होया हुआ। दूसरा जिहड़ा बुशरा बीबी साहबा ने सब तो अहम जिहड़ा इंकशाफ अज किया कि जिहड़ा उस दिन बयान जारी किया गया सी कि इमरान खान साहब जिहड़ी आ वो अजहार फिक्र करते रहे आ और जनाब बड़े सूफियाना माहौल दे विच गलबात करते रहे आ। जिहड़े लोग उन्होंने इस्लामाबाद लैके गए अडियाला जेल लैके जा रहे थे उस तो बाद जनाब फिर वो जनाब उतों रस्ते च मोटरवे तो मोड़ के उन्होंने अटक जेल पहुँचाया गया। तो वो जिहड़े साहब नाल गए सी पुलिस साहब अफसर साहब जिहड़े सी उन्होंने मुताबिक जनाब बड़ी अच्छी खुशगप्पी करते गए। इमरान खान साहब गल्लां तो हुण करते गए, मूँह तो नहीं बंद करके लगाए होने। लेकिन उहदे विच बुशरा बीबी साहबा ने जिहड़ी उस दिन जिहड़ी मैं उस दिन जिहड़ी वीडियो की सी उहदे विच मैं वो एडिट कर दी सी गल, क्यों मैनूं कन्फर्म नहीं सी। लेकिन जो जराए के मुताबिक अज बुशरा बीबी साहबा ने जनाब अपने वकील नईम पंसोता साहब नाल या दूसरे वुकला नाल जिहड़ी गलबात की आ
उस तो बाद एक गल खबर जी मीडिया तक आई कि इमरान खान साहब को जिस दिन गिरफ्तार कर गए आ उस दिन इन्हां दे नाल जिहड़ा उत्थे सलूक किया गया वो कोई अच्छा सलूक, मैं अल्फाज नहीं इस्तेमाल करता, जो कुछ दसिया गया सी वो कपड़े वाली गल या जिस तरह की गालियां वाली या बदतमीजी वाली गल, शाह नौज़ियादा शाह के वफादार जिहड़े सी उन्होंने अपना काम दिखाने की कोशिश की। बेसिकली ये उन्होंने अपने जिहड़े आका उन्होंने खुश करने की कोशिश की भी शायद साढ़े फुल लग जान, सानू तरक्की हो जाए, उन्होंने वफादारी शो की। लेकिन उन्होंने ये नहीं सोचा कि एक कितने करोड़ आवाम का ये लीडर आ, कितने लोग जिहड़े इन्हों इहदे नाल मुहब्बत करते। फिर पाकिस्तान का एक्स प्राइम मिनिस्टर आ, अज धुप वा कल छां होएगी, फिर अज जिन्हां दे उत्ते तो छां वा वो कल धुप्पे खड़े नंगे होणगे ते कच्छे पाए होणगे ते नंगे पिंडे जनाब बैठे होणगे। ये हालात वाकया चलते रहते हैं। ये पाकिस्तान की 75 साल की हिस्टरी आ, जिहड़ा भी आया उन्हें 2 साल 3 साल 4 साल 3-4 साल तो खैर अल्लाह ताला माफ़ करे मेरे तौबा नऊज़ बिल्लाह मेरे मुँह से निकल गए। 2 साल 2.5 साल 3 साल किसी वज़ीर आज़म ने कढ़े, आ इमरान खान साहब पता नहीं 3 साल 8 महीने किद्दां कढ़ गए जी। ये भी रौले गौले जा कोरोना की वजह नाल, नहीं तो जिस तरह अपना वज़ीर दफा ख्वाजा आसफ साहब ने दसिया कि 9 महीने बाद जनाब वो होना शुरू हो गया सी मामलात जिहड़े आ। उस तो बाद आवाज़ा मारनियां शुरू करती सी भी आ जाओ इन्हों का टेन्योर पूरा हो गया। जो जराए के मुताबिक ख्वाजा आसफ साहब ने मीडिया के उत्ते स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा जी 2 दफ़ा सानू ये दसिया गया। तो इस तरह जनाब जिहड़ा भी आएगा आ 16 महीने बाद चले गए, अगर ये कितने 2 साल कढ़ जाते तो इन्हों फिर कढ़ दिता जाना सी। जिस तरीका जो पाकिस्तान का 75 साल का रिकॉर्ड आ वो खराब तो नहीं ना करना। एक वर्ल्ड ट्रैक रिकॉर्ड आ साडा जी कि असी किसी नाल भी जिहड़ा वा अकलमंद वज़ीर आज़म कोई पैदा होने ही नहीं दिता अज तक जी। बहरहाल के ये एक अलहदा मौजू। उस तो इलावा जनाब इमरान खान साहब की अदालत के अंदर मुख्तलिफ 2 जगह पर अज सी जज बशीर साहब जिहड़े आ उन्होंने कोल भी एक हेयरिंग सी जी, वो अल कादर ट्रस्ट के मुतलक, तो उन्होंने जनाब जज आमर फारूक साहब के कोल ख्वाजा हारिस साहब मौजूद सी, उन्होंने जिक्र किया उत्थे खसूसी तौर पर जस्टिस जिहड़े आ चीफ जस्टिस हाई कोर्ट इस्लामाबाद उन्होंने नाल आमर फारूक साहब नाल के सर मैं इत्थे मौजूद हाँ जी, ये ना होए कि मैं दूसरी अदालत च ना जावां तो उत्थे जनाब वारंट गिरफ्तारी इमरान खान साहब के जारी करते जान। जिते चीफ जस्टिस मौजूद चीफ जस्टिस जनाब आमर फारूक साहब ने जनाब जिहड़ा उन्होंने अरशाद फरमाया सी कि ऐसा नहीं होएगा। असी जनाब आसफ अली जरदारी साहब के केस एक मतलब कि तरीकाकार जो सैट कर दिता वा कि अगर कोई भी जो प्रिजनर आ वो हुकूमत पाकिस्तान की निगहदाश्त के होएगा तो उन्होंने जनाब अगर अदालत को पेशी होएगी तो उत्थे पहुँचाना हुकूमत पाकिस्तान का काम है। लेकिन हुकूमत पाकिस्तान ने अज इमरान खान साहब को जी जज बशीर साहब की अदालत नहीं पेश किया, जिसकी वजह ने उन्होंने उन्होंने ज़मानत कैंसल कर दी। मकसद ये है कि अगर खुदा न खास्ता रिलीफ मिल जाता किसी न किसी पासों तो अगला फंदा जिहड़ा उन्होंने वास्ते तैयार किया पिया वा भी ताकि उस उन्होंने गिरफ्तार कर लिया जाए। इस तरह ही बेशुमार मुकदमा 200 मुकदमा तक किन्ना चिर जिन्ना चिर उन्होंने अंदर रखना जी, जदों तक इमरान खान साहब नहीं गल मनणगे इन्हां दे नाल यही कुछ जो नज़र आ रहा जी वो है। बाकी हालात वाकत कल परसों तक किन्ने चेंज होंदे आ ये मैं नहीं ये मतलब कोई प्रोडिक्शन दे सकता, लेकिन हालात वाकयात इन्हां दी सोच के मुताबिक जो इन्हां ने प्लान नक्शा जाल बिछाया वो तहत यही है कि इमरान खान साहब जिद्दां शहरियार अफरीदी साहब या दूसरे जिहड़े पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग आ उन्होंने जनाब बाहर निकलते आ अदालत के बाहर दूसरे केस गिरफ्तार कर लिया जाता। यही कुछ इमरान खान साहब का इन्हों का प्रोग्राम है जी करन दा, लेकिन हालात वाकयात चेंज होने लगे कोई पता नहीं लगता। जिस तरह आ फड्डा बन चुका है निगरान वज़ीर आज़म वाला जरदारी साहब अपनी जगह पर स्टैंड लै चुके हैं और जनाब नवाज शरीफ साहब अपनी जगह पर स्टैंड लाई पे आ, शहबाज शरीफ साहब दोनों के दरम्यान दे विच आ जी और मजबूर आ जी। उधरों भी डंडे वालियां दा भी जोर आ जी तो उधर जनाब भाईजान का भी जोर आ तो उधर जरा पार्टनर आ जी का पेट फाड़ना सी उन्हों का भी जोर आ जी। ये सारे जोर जिहड़े आ शहबाज शरीफ साहब ते आ और शहबाज शरीफ साहब जनाब कभी सज्जे देखते हैं कभी खब्बे देखते हैं कभी सामने देखते हैं। ये काम कर रहे जी भी किधरों किधरों किहड़ी आवाज़ आ रही है। उस तो बाद वो सारिया गल्लां अपने सीने के अंदर दफन कर रहे। उन्होंने गुज़श्ता दिनों च कहा कि मेरे सीने च बहुत राज आ, मैं जे खोल देवां तो फिर बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो इदा ही ये जिहड़े राज आ सीने के अंदर गरक कर रहा है जी। वो जो भाई का हुक्म आ रहा, जो डंडे वालियां का हुक्म आ रहा, जो जरदारी साहब जिहड़े उन्हां दा हुक्म आ रहा, ये सारिया चीज़ों वो अपने अंदर समो रहे हैं जी। ये भी राज बन रहा ना जी एक। इस तरह ही जनाब एक खेल खेलिया जा रहा बिल्ली चूहे का
बेसिकली होर ये कहानी कोई नहीं जी। जिदा पंजाब दे विच निगरान वजीर साहब लाने सी, पहले वो जनाब मशावरत ना हुई नून लीग की PTI की, फिर जनाब उस तो बाद कायमा कमेटी जी वो बिगड़ गई। उस तो बाद जनाब गवर्नर साहब ने भी कोई वो हैल्प ना की। उस तो बाद जनाब केस चला गया जी इलैक्शन कमीशन साहब के कोल। इस तरह ही एक खेल खेलिया जाएगा जी कौमी असैम्बली का। तो इलैक्शन कमीशन साहब को पता जी उन्होंने ना जिन्होंने देने आ उन्होंने भी पहुँचाया है, तो उधर जनाब इन्होंने जिन्हों की वो मतलब कि खैर खाई मंगते रहते सारा दिन, उन्होंने भी उन्होंने दसिया भी तुसी आज थे इत्थे जाके सूई तुसी अड़ा देनी। राजा रियाज साहब अपनी बीन बजा रहे हैं, जिन्होंने नून लीग को टिकट लाना उन्होंने की जनाब सलाह देनी तो की मशवरा देना। अहमियत बड़ी अख्तियार कर गए इन्होंने दिनों के। लेकिन होएगा वही कुछ जी जो अल्लाह को मंजूर होएगा। बहरहाल के हजे तक जो फिलहाल तक असैम्बलियां डिजाल्व हो गई, लेकिन निगरान हुकूमत जी वजीर आजम साहब का फैसला नहीं होया। कल कुछ नाम आया सी अपना जलील अब्बास जलानी साहब उन्हों का आया सी, कुछ इस तरह कुछ होर नाम आए सी। वो सारे जनाब हजे समझो कि वो शीशे के जार दे विच जिद्दां जिहदे च पर्ची पाई जाती है, किस्मत पुड़ी पाई जाती है। वो हुण किस्मत पुड़ी दे विचों किहदा नाम निकलदा जी, ये एक दो दिन लगणगे जी। उस बाद इलैक्शन कमीशन साहब ही तुहानूं फैसला करते हुए नजर आएंगे। इलैक्शन कमीशन साहब अज जरा थोड़े जे जी हरकत च आ गए जी। 3 साल 8 महीने इमरान खान साहब के ते बाकी 16 इन्हां दे जमा करके जिन्ने महीने बनते उन्हां च हुण जनाब हरकत च आए आ। वो जिस तरह ही हुकूमत खत्म हुई है तो उन्होंने आर्डर जाने शुरू करते। उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान साहब ने भी दसिया भी मैं इलैक्शन कमीशन आ, मेरी तोहीन करते भी मैं सजा दे सकता, मेरे ते खिलाफ कोई गल हो मैं फैसला भी कर सकता, अदालत भी ला सकता। इस तरह ही उन्होंने हुण कहा जी कि लैवल प्लेइंग फील्ड जिहड़ा उन्होंने किया जाए। उन्होंने जनाब अज आर्डर जी जारी किए। कुछ इन्होंने तकरीरियां रातों रात कीतियां सी जी अफसरान दियां, वो उन्होंने कलदम करार दे दित्तियां। इस तरह ही 25 बंदे आ जिन्हों का नाम उन्होंने KPK हुकूमत के ਜਿਹੜੇ गवर्नर साहब आ जी, समधी आ जी, मौलाना फजल रहमान साहब के उन्होंने जनाब आर्डर कर दिते। उन्होंने उत्थे दे वजीरे आला जिहड़े निगरान वजीरे आला आजम खान साहब उन्होंने भी कन्वे करता जी एक इलैक्शन कमीशन साहब ने कि आइन और कानून के तहत तकरीरियां की जाने। जिहड़े पुराने वजीरे इन्होंने कड्डो तो इन्होंने चलो जो कुछ करना सी कर लिया, हुण ये जान ते नवें जिहड़े आ वो आ जाण। तुहानूं पता कि पिछले दिनों ते उत्थे बोलियां भी लगदी रहीआं KPK दे विच, हवा गर्म सी उत्थे भी अदला बदला होना वा। हुण जिहड़े वजीर आउणगे जी वो इस हिसाब नाल आउणगे कि इलैक्शन कदों होने आ, किन्ना चिर बाद होने आ। ਉਹਦੇ मतलब मैं तुहानूं प्रोडिक्शन दे चुकिया कि बहुत घट भी इन्होंने टाइम लिया तो 1 साल लेना, वरना इन्हें 3 साल खिंचण की कोशिश की जाएगी। इस दौरान के अंदर जनाब इन्होंने IMF नूं भी एतमाद च लैण की कोशिश की कि अगर असी मुल्की हालात के तहत, ये नहीं दसिया कि इमरान खान साहब का खौफ, मुल्की हालात और पाकिस्तान की मुआशी हालात के तहत असी अगर सख्त फैसले करते हैं जिहड़ा कि तुसी आर्डर किए उहदे तहत चलते हुए वजीरे खजाना असी तुहाडी मर्जी का लावांगे। उस तो बाद जनाब उन्होंने भी राजी करने की कोशिश की जा रही है कि वो प्लैन एक सैट है ना जी कि जदों तक इमरान खान साहब के वोटर जिहड़े थक ना जाण ते उस वक्त तक इलैक्शन नहीं कराना। इस दौरान च किन्ने अहम फैसले होने हैं पाकिस्तान की, यानी मैं तुहानूं कल दसिया सी कि पाकिस्तान एक टर्निंग पॉइंट के उत्ते खड़ा जी इस टाइम। और इस तरह ये जी हुकूमत आ, ये जो फैसला हुण निगरान वजीरे आला वजीर आजम दे आ, ये भी इन्हां वास्ते एक टर्निंग पॉइंट आ जी। उहदी वजह वो बड़े घरों भी कोई नाम आए आ, इन्होंने अपने नाम रखे, छाबा अपना डाया है अगे। ये चाहते हैं कि साडी हुकूमत भी रहे, साडे बंदे भी फिक्स हो जाण निगरान के नाम के उत्ते, जिस तरह पंजाब दे विच होया जी, तो हुकूमत साडी रहे। वो हुण देखो वो वड्डे घर वाले उन्होंने एक्सैप्ट करते या नहीं करते। दूसरी जिहड़ी सब तो बड़ी खबर आ जी वो ये आ कि साइफर, तुहानूं पता एक कहानी बड़ी चली सी, उहदे ते जनाब इमरान खान साहब ने भी नैशनल सिक्योरिटी कमेटी का एक इजलास बुलाया सी। इहदे नाल फिर जनाब ये वजीरे आजम साहब जो नवे नवे आए सी, इन्होंने वो जनाब बयानिया इमरान खान साहब उन्होंने रद्द करने की कोशिश की जिते मरियम औरंगजेब साहबा ने भी प्रेस कानफ्रेंसा भी की। राणा साहब मेरे मोहतरम जनाब उन्होंने भी प्रेस कानफ्रेंसा की कि और सलीम साफी साहब जिहड़े आ उन्होंने भी कुछ स्टेटमेंटा दित्तियां सी। हामद मीर साहब ने भी कहा सी, नजम सेठी साहब ने भी उहदे मतलब बयानात दिते सी, मरियम बीबी ने भी कहा सी निरा ही झूठ है। तो वो जनाब करते करते फिर नैशनल सिक्योरिटी कमेटी का जनाब एक इजलास इन्होंने बुलाया सी, जिहदे च असद मजीद साहब उस वेले अमेरिका के सफीर सी, उन्होंने उतों जनाब बुलाया गया। बुलाने तो बाद उन्होंने प्यार मुहब्बत नाल उन्होंने समझाने की कोशिश की कि तुसीं इस गल तो ही मुकर जाओ कि सारा कहानी जिहड़ी है इमरान खान साहब ने अपने तौर पर घड़ी है। लेकिन वो जनाब डट गए, उन्होंने कहा मैं किस तरह झूठ बोलता है इस उम्र के। वो जनाब
गल चलती फिर इन्होंने साइफर के उत्ते JIT बनाती कि चोरी हो गया फलां हो गया। वो अमेरिका का एक जरीदा है जी, उन्हें जनाब उहदे ते इनकशाफात कर दिते आ और वो इनकशाफात किते करके जनाब पूरी डिटेल जिहड़ी आ वो उन्होंने शाया कर दी आ। शाया करन तो बाद उन्होंने जनाब सवाल जवाब उठाने शुरू कर दिते आ। वो हुण हलचल मच गई जी कि ये तो सारा पलंदा ही खुल गया कि वाकई जिहड़ी गल्लां इमरान खान साहब करते सी वो सच्चियां वा कि साइफर भी आया तो मेरी हुकूमत भी गिराई गई आ। ये सारा मामला उस जरीदे ने जनाब ओपन कर दिते हैं। हुण जनाब जराए के मुताबिक हुण तो रात हो गई ना, 2-2:30 बज गए। अज जनाब असद मजीद साहब को 2-3 दफ़ा जो जराए के मुताबिक खबरां उन्होंने जनाब वजीर आजम हाउस के सद्या। उत्थे जनाब मुस्लिम लीग के ज़्यादा लोग सी, बाकी इत्तेहादी लोग पता नहीं हैगे सी या नहीं हैगे सी। उन्हां ते दबाव पाने की कोशिश की जा रही है कि तुसी ये जिहड़ी गल आ इहनूं किसी तरह कह दिओ कि ये गलत आ, ये नहीं होया। हुण ये फैसला जी असद मजीद साहब दे उत्ते आ कि वो दबाव बर्दाश्त इन्हां दा करदे या नहीं करदे। पहले तो वो डट गए सी उस वेले जनाब पाकिस्तान आर्मी के बड़े जिहड़े 4 जनाब 4 स्टार जिहड़े चीफ आ वो भी बैठे सी, 4 स्टार जनरल भी बैठे सी, 3 स्टार भी सी, ਉਹਦੇ ਨਾਲ बाकी लोग भी बैठे सी, इंटैलीजेंस के अदारे ISI दे MI दे ਇਹਦੇ ਨਾਲ होर जिन्नियां भी एजेंसियां काम करदियां उन्हां दे भी चीफ जिहड़े आ वो बैठे सी। जिस वेले 7 वजीर सी इन्हां दे, इस तरह इमरान खान साहब के 7 वजीर सी। वो साइफर जिहड़ा पहले इमरान खान साहब वारी उन्होंने कहा सी कॉन्सपरेसी नहीं हुई, इंटरफीरेंस हुई आ। फिर उन्होंने डिमार्श भी दिता सी। उस तो बाद जनाब इन्होंने जो बुलाया तो उस वे नैशनल सिक्योरिटी कमेटी ने कहा जी जो असी स्टेटमेंट पहले दी आ उही स्टेटमेंट आ साडी फेर आ। इस ते उत्ते जनाब असद मजीद साहब ने भी सद्या गया सी। उस वेले असद मजीद साहब ने पाकिस्तान आर्मी के जितने साहब सी उन्हां दे सामने भी ते ये जिहड़े 7-8 वजीर बशमूल जिहड़े वजीर आजम साहब साबका हुण हो गए जी शहबाज शरीफ साहब, इन्हां दे सामने उन्होंने अटल फैसला सुनाता सी कि मैं झूठ नहीं बोलांगा। लेकिन वो हुण जनाब वो जिहड़ा जरीदा वा जी उहदे ये पोल खोल दिता। अज शोर बन गया। हुण उन्होंने दबाव के तहत ये बयान दवाने की कोशिश की जा रही है, लेकिन ये मामला दबिया नहीं जाएगा। अल्लाह अल हक आ इमरान खान साहब बार बार कहते हुए तो नज़र आए आ किसी ना किसी तरीके दे नाल। बाकी कल नूं हुण देखो जी किन्ना क दबाव पा के उन्होंने को बयान लै लैण ना लै लैण, लेकिन जो उस जरीदे की खबर आ अथेंटिक जरीदा वा, मेरे देन च हुण नाम उहदा निकल गया। वो इस वास्ते मैं मादरत उहदा नाम गलत नहीं लेना चाहता, लेकिन वो सोशल मीडिया ते भी मौजूद आ, फेसबुक ते भी मतलब कि ट्विटर फेसबुक इंस्टाग्राम हर जगह ते वो जनाब जिहड़े क्लिप आ उन्हां दे जिहड़ा एंकर आ जिन्हें ये स्टोरी शेयर की आ उन्हें सारी वीडियो बनाई आ 5 मिनट की आ 5.5 मिनट की वीडियो आ जिस इमरान खान साहब का भी बयान आ इंग्लिश दे विच उन्हें भी जो स्टेटमेंटा वा बाय डॉकूमेंट्स जिहड़ियां वो दिखाईयां। इहदे नाल वकार मलिक साहब ने कल का जिहड़ा वीलॉग कीता कल वाला उहदे विच उन्होंने डिटेल उन्होंने पढ़ते गए तो उहदा तर्जमा करते गए आ। वो सारा जनाब मामला किते शहबाज गिल साहब ने भी इत्ते प्रोग्राम किया वा। दूसरा मैं हुण फिर एक बारी रिक्वेस्ट कर लगा जनाब दे कोल कि कोशिश करो कि 14 तारीख वाली जिहड़ी मैं कल गल की सी उहदे ते पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जिहड़े आ वो चौकन्ने रहन, मोबाइल कैमरे अपने हाथ च रखन, अपने ज़्यादा कोशिश करो घर दे विच रहण दी। ये एक खेल रचाण की कोशिश की गई है। उहदे मतलब इमरान खान साहब को किते जो जराए के मुताबिक दसिया जा रहा है इमरान खान साहब को खबर मिली आ उन्होंने फिर जनाब खातून अव्वल मेरा ख्याल दसिया उन्होंने आगे बाहर जनाब वकला नाल गल की, वकला तो अगे फिर कोर कमेटी तक गल पहुंची है। कोर कमेटी तो गल पहुंच के उन्होंने मुख्तलिफ शहरों के अपने जोड़े अहकामात वो जारी कर दिते हैं कि की लाहेअमल इत्ते अख्तियार करना कि वो 14 तारीख को इन्होंने पाकिस्तान तहरीके ने इंसाफ ने यौम आज़ादी का जश्न मनाने का फैसला किया सी। लेकिन हो सकता जी कि हुण उहदे ते सोच विचार की इन्हां दे वार तो बचिया जाए। दूसरा मैं जिहड़ी गल कर लगा इस साइफर जिहड़ा जी इहदे मुतलक अरशद शरीफ साहब जिहड़े आ उन्हां मरहूम शहीद अरशद शरीफ साहब जिस वक्त तुसीं उन्हां दे वीलॉग जिहड़े वो करते रहे उन्होंने थोड़े जे वीलॉग कीते आ 2-2.5 लाख उन्हां दे सबसक्राइब 2 हफ्तियां च हो गए सी। उन्हां दा तीसरा या चौथा प्रोग्राम आ जी उन्हां दा कढोगे वीलॉग अरशद शरीफ दा। अरशद शरीफ तुसीं यूट्यूब ते जाओगे ना जी तो उन्होंने कढोगे तीसरा या चौथा प्रोग्राम आ उन्होंने जो तुसीं पढ़ोगे उस साइफर के मुतलक उन्होंने किया उस वक्त जिहड़े मौजूदा वजीर आजम साहब सी ना जिहड़े आ रहे आ हुण साबका हो गए
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਅਸੈਂਬਲੀ ਦਾ ਇਜਲਾਸ ਬੁਲਾਇਆ ਸੀ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਕਾਪੀ ਸੀ ਦਾ ਸਾਈਫਰ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਡੀਕੋਡ ਕਰਕੇ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਕੀਤਾ ਉਹਦੇ ਜੋ ਮਤਨ ਆ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਲਓ ਕਿ ਉਹ ਸਾਰਾ ਜਨਾਬ ਪੂਰੀ ਅਸੈਂਬਲੀ को दस्तखत कराए सी। ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਜੀ ਕਿ इमरान खान साहब साइफर अपने कोल लै गए, फिर इमरान खान साहब ने जवाब दिता कि फॉरन ऑफिस च पिया, फलानी जगह ते भी पिया, सुप्रीम कोर्ट च भी पिया, सदर पाकिस्तान को भी पिया। वो जो फिर किया तो उस तो बाद जनाब इन्होंने वो सारे को साइन कराए सी, इमरान खान साहब के खिलाफ तो जाल तो बुन रहे सी। और फिर वो जनाब जो साइफर इन्हों के हथे चढ़ गया, वो हो सकता जी उन्होंने अरशद शरीफ साहब के कहने के मुताबिक, मरहूम अरशद शरीफ शहीद के कहने के मुताबिक कि कोई किसी जिन्ने बंदियां दे दस्तखत कराए तो उन्होंने किसी एक ने भी अगर WhatsApp के उत्ते वो जनाब तस्वीर लै ली, यानी मोबाइल कैमरे च तस्वीर लै ली, उस तो बाद वो शेयर कर देगा। जिहड़ा ये जरीदा वा एदा जिहड़ा नुमाइंदा वा उन्हें भी ये गल कही कि ये सानू सोर्स पाकिस्तान के अंदरों मिलिया। ਇਹਦਾ मतलब वो ਜਿਹੜੀ कहानी बनाई जा रही थी ना JIT ਦੇ ਵਿੱਚ कि इमरान खान साहब साइफर की कापी लै गए। हो सकता जी इन्होंने किसी ने उन्होंने सप्लाई की है, कहानी की है, लेकिन हक ही आ। वो हो सकता जी ये कल इन्हों के गल पै जाए। ये जोड़े फैसले 14 महीने के अंदर किए गए थे वो मतलब जोड़ा हुण हैगा फैसले वो तब्दील होंगे नज़र आ रहे। कुछ डॉक्टर्स जोड़े आ उन्होंने जोड़े आ वो उन्होंने जोड़े मामलात उन्होंने जी कोई जॉब शॉब अता की इन्होंने ਉਹਦੇ ਤੇ कुछ जनाब ग्रेड 4 तो लैके 16 तक के 400 450 मुलाजम जो जराए के मुताबिक आ वो जनाब जिन्होंने भर्ती किया सी वजारत सेहत के वफाकी वजीर जोड़े सी सेहत के सिंध के रहने वाले सी जी, उन्होंने जिन्होंने इमरान खान साहब का एनालिसिस भी किया सी। वो जनाब जी लिबार्टरी रिपोर्ट आई सी, वो जनाब उन्होंने एक शख्सा ने जी वो हुण बंदे जोड़े आ कढ़े जा रहे ताकि कोई सबूत बाकी ना रहे। खेल खत्म, पैसा हजम, तुसी जाओ रेड़ी लाओ। उन्होंने बेचारिया ने पता नहीं कितों कितों पैसे मंग के दिते होने आ। मैं उन्होंने तो इल्जाम नहीं ला रहा, वो अदारा जड़ा हुण जड़ा वा उन्हें उन्होंने फारग कर दिता। जिदा KPK के वजीर फारग होए आ, इस तरह ही ये बेचारे फारग हो गए। हजे बहुत सारे राज होर खुलणगे जी। इस तो बाद हो सकता जी पंजाब दे विच शफलिंग होवे, ये मामला चलणगे जी। बाकी जी कोई खबर होर होई तो फिर आप राबता करने की कोशिश